हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू मॉम स्वीट चैनल। कल की वीडियो में मैंने प्रॉमिस किया था कि कंडीशन सिल्की एंड स्मूथ हेयर्स की होम रेमेडी बताऊंगी। तो चलिए आज एक सिंपल सा होम रेमेडी को देख लेते हैं। इस हेयर मास्क को बनाने के लिए हमें चाहिए 5 हिबिस्कस फ्लावर एंड 5 to 6 हिबिस्कस लीव्स। फ्लावर और लीव्स को अच्छे से धो ले पहले, उसके बाद फ्लावर का पेस्ट बना लेना है। मैं एक पत्थर की मदद से इसको पीस लेती हूँ। पेस्ट बनाने के बाद एक प्लेट में इसे निकाल लें। लीफ को भी ऐसे ही पेस्ट बना लेना है। ध्यान रखें कि फ्लावर और लीफ को एक साथ ना पीसे, क्योंकि इसमें जेल बहुत मात्रा में होते हैं। एक क्लीन बोल में फ्लावर पेस्ट एंड लीफ पेस्ट ऐड करें। थोड़ा सा मिक्स कर दें। आप यहाँ पे मिक्स करना है हेना पाउडर। 1 टीस्पून ऑफ हेना पाउडर। मैं यहाँ पे ऑर्गेनिक हेना पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें ऐड करना है 1 टीस्पून ऑफ लेमन जूस। अब इन चारों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देना है। थोड़ा थोड़ा करके पानी लेके इस मिक्सचर को थोड़ा सा पतला कर ले। अपने हैंड्स के मदद से इस मिक्सचर को हेयर्स में अप्लाई कर ले, जैसे मैं कर रही हूँ। ऐसे पार्ट पार्ट में डिवाइड करके हेयर्स में ठीक तरह से इस मिक्सचर को लगा ले। आप अगर इस मिक्सचर को ठीक तरह से लगाओगे पूरे हेयर्स में, तो ही आपको फ़ायदे मिलेंगे। इससे पहले मैंने हेना हेयर मास्क की एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो में नम्रता जी ने कमेंट किया था स्टेप बाय स्टेप एप्लीकेशन करने के लिए। आज मैंने एप्लीकेशन वाला वीडियो बना दिया है, तो इस वीडियो को आप देख ले। ऐसे ही पूरे स्कैल्प एंड हेयर्स में इस मिक्सचर को लगा ले। उसके बाद 1 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दे। हेयर्स को इस टाइम खुला ही छोड़ देना है, बन मत बनाए। 1 घंटे के बाद कोई भी माइल्ड शैम्पू से हेयर्स को अच्छे से वॉश कर ले। इस मास्क को आप वीक में 1 बार ही यूज़ करें। इस मास्क में मैंने यूज़ किया है हिबिस्कस, क्योंकि हिबिस्कस फ्लावर में विटामिन सी एंड अमीनो एसिड्स के होने के कारण यह ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करता है, जिसके कारण हेयर्स हमेशा हेल्दी रहते हैं। ये हेयर्स की ड्राइनेस को दूर करके हेयर्स को स्मूथ बना देता है। हिबिस्कस लीफ में विटामिन सी मिनरल्स होने के कारण यह हेयर्स को कंडीशन करता है, जिसके कारण हेयर स्मूथ एंड सिल्की हो जाते हैं। कल मैं क्यूकम्बर से बनाया एक अमेजिंग इफ़ेक्ट बताऊंगी, जो आपके फेस की कई सारे प्रॉब्लम का सलूशन होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बाय बोलने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि अगली कोई भी वीडियो आपको मिस ना हो। तब तक के लिए अच्छे रहे, खुश रहे।